अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है और कोई उपाय नहीं सोच रहा है कि हमें इस वक्त क्या करना चाहिए, खांसी को तुरंत कैसे कंट्रोल किया जाए, तो आप 1 चम्मच शहद लीजिए और आधी गिलास पानी में उसको, गर्म पानी में उससे मिला करके पी लीजिए। इससे क्या होगा, तुरंत आपको खांसी से राहत मिलेगी, आपके गले को भी आराम मिलेगा। अगर आपके घर में फिर अदरक है तो आप अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा लीजिए और अपने दांतों के बीच में अदरक के टुकड़े को रख लीजिए। थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे चबाते जाना है और उसका जो रस है उसे अपने अंदर निगलते जाना है। इससे क्या होगा, अदरक जो होता है एंटीऑक्सीडेंट होता है, संक्रमण को कम करने का काम करता है, विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने का काम करता है, तासीर गर्म होती है। तो ये सारी चीजें मिल करके आपकी खांसी को थोड़ा सा आराम देंगी, गले को राहत पहुंचाने का काम करेंगी।